अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इन दिस ट्यूटोरियल वी विल लर्न हाउ टू असेंबल अ सीपीयू। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सीपीयू को असेंबल कैसे किया जाता है। स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बताया जाता हूँ। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये है हमारा मदरबोर्ड जिसमें हम सारे कंप्यूटर के कंपोनेंट्स से कनेक्ट करेंगे। तो मदरबोर्ड में और सीपीयू को असेंबल करने के लिए फर्स्ट स्टेप होता है प्रोसेसर को सेट करना। तो सबसे पहले हम प्रोसेसर सेट करेंगे। आप देख सकते हैं ये प्रोसेसर है, ये इसको हम सीपीयू कहते हैं। इसको आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने इसकी पिन को ओपन कर लेना है। उसके बाद इसे ओपन करने के बाद आपने इसको ठीक जगह पर रखना है। और एक चीज़ का आपने ध्यान देना है कि इसमें एक कट दिया होता है, ये देख सकते हैं आप, और यहाँ भी एक आप कट देख सकते हैं। आपने इसको इसके हिसाब से रखना है, ये देख लें। ऐसे आपने सीपीयू को फिट कर लेना है। उसके बाद इसको बंद करना है और इस पिन को क्लोज़ कर देना है ऐसे करके। तो ये फर्स्ट स्टेप हो गया। उसके बाद दूसरा स्टेप होता है रैम को सेट करना। नंबर 2 पे आप रैम कैसे सेट करेंगे, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर कट दिया होता है बीच में, और यहाँ पर भी एक कट दिया हुआ है। आपने इसको ठीक जगह पर ऐसे करके रख लेना है। उसके बाद इसको क्लोज़ कर देना है ऐसे करके। यहाँ से भी आपने इसको क्लोज़ कर लेना है। ये देख सकते हैं, ये रैम फिक्स हो गई है। तीसरा स्टेप हमारा क्या होता है, अब हमने मदरबोर्ड को अपने कैबिनेट में सेट करना होता है। तो ये हमारा कैबिनेट है और इसमें हम अपना जो है ये मदरबोर्ड और सारे कंपोनेंट सेट करेंगे। तो मदरबोर्ड में आपको सेट करने के लिए सबसे पहले ये कैबिनेट के कुछ केबल्स होती हैं, आपने ये कनेक्ट कर लेनी है। एक होती है पावर की और दूसरी होती है फ़ैन की। तो यहाँ पर इनका जैक दिया हुआ होगा, आप देख सकते हैं, यहाँ पर है पड़ा, ये देखें, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका जैक है और इसमें एक जगह खाली है। तो आपने क्या करना है, ऐसे पकड़कर इसको ऐसे करके इसमें सेट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना है, नंबर 2 पर ये जो फ़ैन वाला है इसको आपने इसमें सेट कर लेना है। उसके बाद मदरबोर्ड को कैबिनेट में अपनी जगह पर रखना है ऐसे करके, आराम से, कोई जल्दी नहीं है, ठीक है। जैसे ही आप अपने मदरबोर्ड को कैबिनेट में सेट करेंगे तो इसके स्क्रू पर ये बैठ जाएगा, ठीक है, आप देख सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, इसके स्क्रूज को टाइट कर लेना है। दोस्तों, आपने स्क्रू को मदरबोर्ड, ये देख रहे हैं आप, मदरबोर्ड के सामने यहाँ पर स्क्रू को आपने ऐसे करना है। उसके बाद इसको स्क्रू को टाइट कर लेना है, ठीक है। अगर आपका हाथ ठीक है तो आप इसको जल्दी से कर लेंगे। इसे पकड़ के आपने इसको यहाँ पर रखना है। उसके बाद आपने इसको टाइट कर लेना है, ठीक है। अब दूसरा स्क्रू लेना है, आपने यहाँ पर रखना है। आई थिंक आप देख रहे होंगे, आपने इसको टाइट कर लेना है। उसके बाद एक स्क्रू यहाँ पर आपने लगाना है। और आपने इस स्क्रू को ऐसे टाइट कर लेना है, ध्यान रखना है।
उसके बाद आपने ये स्क्रू ऐसे टाइट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, फ़ैन को हमने सीपीयू के ऊपर लगाना है। तो फ़ैन को लगाने के लिए आपने इसको ऐसे रखना है, ठीक है। इसकी जगह पर स्क्रू बने हुए हैं और इन स्क्रू को आपने टाइट कर लेना है ऐसे करके, ठीक है। ध्यान रखना है, आपने आराम से करना है, कोई जल्दी नहीं है। ठीक से आपने इसको टाइट कर लेना है। उसके बाद फैन का आपने दूसरा हिस्सा लगाना है। ये है हमारा फ़ैन और आपने इस फैन को ऐसे लगाना है। ये ध्यान रखना है, आपने पहले इन जैक को आपने ऐसे इसमें फिट कर लेना है, ठीक है। जैसे ये फिट हो जाए उसके बाद इसको नीचे रखना है। नीचे रखने के बाद इसके स्क्रू आपने टाइट कर लेने हैं, ध्यान रहे। ठीक है, आपने इसके स्क्रू को टाइट कर लेना है, दोनों स्क्रू को। उसके बाद दोस्तों आपने USB 3.0 को जो है इस जैक में सेट कर लेना है, ठीक है। कैसे यहाँ पर इसका जैक दिया होता है USB 3.0 का, ये आपने इसको फिक्स कर लेना है। यहाँ पर एक कट दिया होगा और यहाँ पर भी एक कट दिया हुआ है, इसे ध्यान में अपने रखना है। इसे पकड़ कर इसको यहाँ पर ऐसे इसे आपने सेट कर लेना है, ठीक है। आराम से, कोई जल्दी नहीं है। जब ये सेट हो जाए उसके बाद आपने इसको छोड़ देना है। अब आपने क्या करना है, ये SMPS है, इस SMPS को आपने ये इसमें सेट कर लेना है। SMPS का काम क्या होता है, SMPS मीन्स स्विच मोड पावर सप्लाई। ये सारे मदरबोर्ड को पावर देता है और इसमें ये जो है ये देता है हार्ड ड्राइव को पावर, और ये देता है हमारी जो DVD राइटर होता है उसको पावर देता है, और ये भी पावर की है। तो ये पावर सप्लाई है, इसको हमने सेट कर लेना है। इसको सेट कैसे करना है, सबसे पहले आपने इसके पावर को इसको यहाँ पर ऐसे रख लेना है। उसके बाद आपने आराम से इसे उठाना है, इसके नीचे लेना है। इसके नीचे लेने के बाद आपने इसको यहाँ पर इस पावर में सेट कर लेना है, ठीक है। ये पावर बटन हो गया और उसके बाद यहाँ पर एक पावर का है, तो आपने ऐसे ही लगाना है। यहाँ पर एक कट दिया हुआ है और यहाँ पर भी है, तो आपने इसको ऐसे ही रख लेना है। और अब हमारा दूसरा काम होता है हार्ड ड्राइव सेट करना। दोस्तों ये रही हमारी हार्ड ड्राइव जो कि 80 GB के आप देख सकते हैं कि ये हमारी 80 GB की हार्ड ड्राइव है। तो इसको हमने सेट करने के लिए सबसे पहले हमने क्या करना है, साटा केबल्स होती हैं, हमने साटा 0 लेना है। यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पर साटा 0 लिखा हुआ है। यहाँ पर आपने इसको क्या करना है, साटा केबल को साटा 0 में आराम से सेट कर लेना है, ठीक है। इसको ऐसे पकड़ के ऐसे इसको उठा के आपने यहाँ पर आराम से इसको सेट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना है,
इस हार्ड ड्राइव का ये फ़ैन है, इसको आपने यहाँ पर सेट कर लेना है। ठीक है, और ये जो केबल है बाद में हम लगाएंगे इस हार्ड ड्राइव में। ये पावर वाली होती है जो SMP से इसको पावर देता है, और दूसरी होती है डेटा वाली जो SATA 0 है, ये डेटा ट्रांसफ़र के लिए होती है। और ये होती है, ये केबल होती है इसको पावर देने के लिए, ये इसको SMP पावर देगा। तो आपने कैसे करना है, सबसे पहले आपने फिट कर लेनी है अपनी हार्ड ड्राइव। उससे पहले आपने इसको पावर बटन को बंद कर लेना है। ठीक है, बाद में आपने क्या करना है, इसको ऐसे उठाना है, ऐसे उठाकर यहाँ पर आपने रखना है, और यहाँ पर इसके जो जैक हैं इनको ऐसे लेना है और नीचे करना है। ठीक है, आराम से करना है, कोई जल्दी नहीं है। आपने क्या करना है, SATA को इसके हार्ड ड्राइव के नीचे लेना है, और यहाँ पर इसको आपने पिन को ऐसे पकड़ना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पिन है, उनमें ये हमारी हार्ड ड्राइव फिट हो गई है। तो सबसे पहले हमें क्या करेंगे, SATA 0 जो है उसको हम यहाँ पर सेट कर लेंगे आराम से, कोई जल्दी नहीं है। आपने ये ध्यान रखना है केबल को ठीक से इसमें फिट कर लेना है। ऐसे SATA 0 को आपने फिक्स कर लेना है, और दूसरी केबल लेनी है जो हमारी पावर वाली है, उसको आपने यहाँ पर ऐसे सेट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, ये हमारी है इंटरनल USB, इसको आपने सेट कर लेना है यहाँ पर, इस जगह पर इसका एक फ्रेम दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपने इसको सेट कर लेना है। तो ऐसे सेट कैसे करेंगे, आपने इसको ऐसे लेना है। ठीक है, यहाँ पर इसको आपने पकड़ना है, और आराम से आपने यहाँ पर इसको डालना है, इसको ऊपर करके आपने क्या करना है, देखना है कि ये फिट हुआ है कि नहीं हुई है। ठीक है, आपने इसको क्या करना है, इसे ऊपर करके यहाँ पर आपने इसको ऐसे आराम से ठीक कर लेना है, ये बाहर निकल आ गई है। ठीक है, तो हमारी USB 3.0 फिट हो गई। अब हम इसकी केबल यहाँ पर लगाएंगे, ये वाली केबल आपने यहाँ पर लगानी है, हमारे इंटरनल जो USB है उसके लिए। ठीक है, ये फिट हो गई। अब हमारा काम क्या रह गया है, हमें यहाँ पर फिट करना है अपनी DVD राइडर। इसको फिट कैसे करेंगे, सबसे पहले आपने क्या करना है, इन केबलों को ऐसे उठाना है। ये केबल है, एक इसकी है पावर की, और ये SATA 1 जो डेटा ट्रांसफ़र के लिए यूज़ होती है। तो हम इसको कैसे सेट करेंगे, आराम से आपने इसको ऊपर उठाना है और आराम से यहाँ पर रखना है। ठीक है, इसको रखने के बाद आपने इसको ऐसे कर लेना है। ठीक से आप देख सकते हैं कि ये हमारी DVD राइडर जो है हमारा सेट हो गया है। और इसकी हमने आप क्या करना है, केबल को सेट कर लेना है। ये SATA जो 1 है इसको यहाँ पर लगाना है, और ये है पावर वाली जो SMP इसको पावर देता है। ठीक है, इसको आपने यहाँ पर सेट कर लेना है ऐसे करके। ठीक है, ऐसे आपने करना है। तो ये हमारा CPU असेंबल हो गया। तो अब आपने क्या करना है, इस कैबिनेट के कवर को उठाकर यहाँ पर इसको क्लोज़ कर देना है। ठीक है, ये हमारा CPU पूरा ऐसे। दोस्तों आपने देखा कि हमने CPU को कैसे असेंबल किया, कितना इजी है CPU को असेंबल करना। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट भी कीजिए, लाइक भी कीजिए।
और अगर आप ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हम ऐसे ही रोज़ आपके लिए न्यू वीडियोस लाते रहेंगे। तब तक के लिए चलते हैं, अल्लाह हाफ़िज़।